हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है ऑल इन वन। आप लोग को अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, बिकॉज मैं रोजाना इस तरह की अच्छी वीडियोस आप लोग के लिए लाता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे अनबॉक्सिंग ट्राइपॉड का। ये मैंने रिसेंटली पेटीएम मॉल से मंगाया था बिकॉज वीडियो शूट करने में काफ़ी प्रॉब्लम आ रही थी, तो सोचा एक ट्राइपॉड ले लेता हूँ तो शूट करने में आराम भी रहेगा। जानते हो फ्रेंड्स, दिस इज़ द चीपेस्ट ट्राइपॉड एवर बिकॉज मैंने सारे साइट्स और ऑफलाइन मार्केट सभी चेक करके लिया था और हर जगह ये मुझे मिनिमम 200 रुपीज़ लग रहा था, बट पेटीएम मॉल ने मुझे 130 रुपीज़ जस्ट बिकॉज दिवाली के टाइम का ऑफर चल रहा था तो मिल गया। और ये देखने में बाहर से काफ़ी अच्छा लग रहा था फ्रेंड्स, तो मैंने मंगा लिया। तो चलिए देखते हैं अंदर से कैसा है। तो फ्रेंड्स, सिंगल हैंड से करना थोड़ा सा प्रॉब्लम है। मैं थोड़ा सा ये फाड़ के आप लोग को अगले कट में दिखा दूंगा। ये थोड़ा सा कट हो जाएगा, ठीक ना। सॉरी फ्रेंड्स, आप लोग को कट नहीं दिखा पाया बिकॉज एक हाथ से शूट कर रहा हूँ तो सिंगल हैंड से कट नहीं हो पाता, इसलिए नहीं दिखा पाया, सॉरी। तो चलिए यहाँ से देखते हैं आगे क्या है। हियर इज बिल प्रोवाइडेड बाय द पेटीएम मॉल, जो मैंने लिया है। चलिए इस सबको साइड करते हैं, मेन चीज़ देखते हैं क्या है। ये निकला हमारा स्टैंड। ये मैंने थोड़ा सा कट कर लिया था बिकॉज फिर एक हाथ वाला बात है, कर पाता या नहीं कर पाता प्रॉब्लम आता है। चलिए सबको साइड करते हैं, बाद में देखते हैं। ये रहा हमारा, कंपनी यूंग टैंग के तरफ से प्रोवाइड किया गया है, जो कि सबसे सस्ता हम लोग को ट्राइपॉड दे रहा है। और ये कैरी कर सकता है डीएसएलआर कैमरा एंड मोबाइल फोन। और इसका कैपेसिटी है कैरी करने का 1 kg। खुद का वेट इसका वो 250 ग्राम है। बाहर से तो काफ़ी सही लग रहा है, चलिए देखते हैं अंदर से कैसा है। तो चलिए इसे अनबॉक्स करते हैं। ओहो, गलती से फाड़ दिया कोई नहीं। ये हमें होल्डर मिल रहा है जिसके बीच हम लोग मोबाइल डालेंगे। ये अप डाउन हो सकता है, ओके। चलिए इसका मेन स्टैंड कैसा है ये देखना है हम लोगों को। बाहर से तो काफ़ी अच्छा दिख रहा था। इसे साइड करते हैं, प्लास्टिक साइड करो। स्टैंड तो काफ़ी प्रीमियम लग रहा है, हार्ड प्लास्टिक है। मटेरियल शायद हार्ड प्लास्टिक है, हाँ हार्ड प्लास्टिक है। और इसका हाइट मुझे अप्रॉक्स 300 mm टू 350 mm लग रहा है, जो कि साइड पे दिया हुआ है। आप यहाँ से इसका चेंज कर सकते हैं, इधर से ऐसे कर देंगे तो ये अप डाउन हो सकता है लाइक दिस। मैं सिंगल हैंड से दिखा नहीं पा रहा हूँ, सॉरी। और ये आप यहाँ पे सटा के यहाँ पे लगा के आप ऐसे स्टैंड बन जाएगा और इसको फैला के ऐसे रख सकते हैं। काफ़ी अच्छा स्टैंड है बाय द वे, अच्छा है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये दोनों अटैच करके दिखाता हूँ, आगे देखते कैसा दिखता है। सो फ्रेंड्स, अटैच करने के बाद ऐसा दिख रहा है, काफ़ी अच्छा दिख रहा है बाय द वे। चलिए इसका हाइट देखते हैं। सही में ये 300 टू 350 mm का लग रहा है, काफ़ी अच्छा बिल्ड है। सो थैंक यू गाइस। आप लोग को अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा।